लोहारू में रेलवे स्टेशन पर स्टेशन अधीक्षक जयप्रकाश गुप्ता ने रिबन काटकर किया पार्किंग स्थल का उद्घाटन। इस अवसर पर जीआरपी से एएसआई सतपाल, आरपीएफ से रघुवीर सिंह, सत्यनारायण शर्मा, सीबीएस लोहारू, ओम प्रकाश चनेजा, शशिकांत सहित अनेक लोग रहे मौजूद। लोहारू रेलवे स्टेशन पर आने वाले लोगों के वाहनों को उचित स्थान पर खड़ा करने के लिए मिलेगी पार्किंग की सुविधा। भाई आजा। देख रहे थे क्यों देखना क्या है। जो पार्किंग की व्यवस्था की गई है उससे जनता को क्या फायदा होगा और रेलवे को क्या फायदा? ऐसे जी, जो रेलवे की जो पार्किंग की व्यवस्था की गई है इससे आम जन को बहुत ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि जो लोग दूर दूर जो डेली पैसेंजर थे या जिसको भी अपने गंतव्य की तरफ जाना था, जो लंबे समय के लिए जाते थे, तो वो पार्किंग के अंदर अपना व्हीकल खड़ा करके जा सकते हैं। इससे न तो चोरी की कोई वारदात होगी, लावारिस व्हीकल नहीं खड़ा रहेगा। दूसरा जो है रुकावट नहीं बनेगी सर्कुलेटिंग एरिया में जो है। और जो 2-3 दिन के लिए या ज़्यादा दिन के लिए अगर कोई बाहर रेलवे पैसेंजर जाना चाहता है व्हीकल खड़ा करके, तो उसको भी इससे बहुत बढ़िया या फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि निसंकोच होकर जाएगा कि मेरा व्हीकल जो है पार्किंग में खड़ा है, चोरी होने की भी संभावना नहीं रहेगी। पार्किंग होने से न तो रास्ता ब्लॉक होगा और न ही किसी आम यात्री को जो है इसमें कोई दिक्कत होगी, आवागमन सुलभ रहेगा। की गई है उससे क्या फायदा होगा और ये क्या काम है? देखो, पार्किंग के लिए लोहारू वासियों की काफ़ी लंबे समय से डिमांड चल रही है। लोहारू स्टेशन पे वाहन खड़ा करने के लिए कोई उचित स्थान नहीं था, और आज दिनांक 9 मार्च 2018 से लोहारू स्टेशन पे पार्किंग की व्यवस्था हो गई है। आज इसका उद्घाटन हम कर रहे हैं। तो अब व्हीकल्स खड़ा करने के लिए जो पहले लोगों को दिक्कत होती थी, अब उससे निजात मिल जाएगी और कोई दिक्कत नहीं होगी। एक दिन से ज़्यादा भी 2-3 दिन के लिए जैसे दिल्ली जाते हैं, कहीं बाहर जाते हैं, वो यहाँ पे अपना व्हीकल जो है खड़ा करके जा सकते हैं, सेफ रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। लोहारू से पत्रकार प्रमोद सैनी की रिपोर्ट।